हेलो दोस्तों। तो देखिए ये भाई को क्या करता है, देखो। तो वीडियो को लास्ट तक बने रहे, देखिए बहुत मज़ा आने वाला है। और देखो ये आम लेके आया। अभी आम के लालच में देखो क्या करता है। अरे भाई ये तो सारे आम नदी में फेंक दिया। अरे कैसा मार पड़ रहा है इसे। तो वीडियो लास्ट तक देखें और भी मज़ा आने वाला है। देखो अरे भाई ये परेशान है। तो देखते रहें, उसका मोबाइल भी शायद ख़राब हो गया और ये गुस्सा कर रहा है। और देखो इसे अरे भाई ये तो काम से गया भाई। अभी साइकिल लेके, अरे भाई फिर साइकिल से मारा इसे। तो वीडियो अच्छा लगे लाइक कर देना।